अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बना रहे हैं चिकन नगेट्स। जिसने मेरे से चाइनीज़ रेसिपीज़ और नगेट्स की और चाइनीज़ रेसिपीज़ की फरमाइश की थी, आज उनका इंतज़ार हुआ ख़त्म। आज हम बना रहे हैं चिकन नगेट्स, होममेड चिकन नगेट्स। बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही आसान तरीका है, बिल्कुल सिंपल सिंपल, बिल्कुल सिंपल। कुछ भी इसमें नहीं करना आपने। मैंने आधा किलो मुर्गी ले ली है, चिकन। उसके इस तरह के पीसेस कर लिए हैं छोटे, ताकि ये चॉपर में ना मसला ना हो पीसने में। बड़े भी पीस आप कर सकते हैं। आधा किलो आपने बिल्कुल साफ़ कर लेनी है, बोनलेस लेना है चिकन। इसके साथ मैंने ये नेशनल का गार्लिक पाउडर लिया है। गार्लिक पाउडर है ये। जिंजर पाउडर भी आप ले सकते हैं, दोनों लेना चाहें दोनों ले सकते हैं, एक लेना चाहें एक ले सकते हैं। मैं सिर्फ ये ले रही हूँ। 1 चम्मच हमें गार्लिक पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। ये मैंने ली हैं गोल मिर्चें। मैंने इस इसकी मदद से क्रश कर ली हैं। क्रश ली हैं मैंने 1 चम्मच भर के ली हैं। मेरी थोड़ी सी ये मोटी मोटी हुई है, दरदरी सी हुई है। दरदरी सी मैंने रखी है क्योंकि चॉपर में जाकर भी ये बारीक हो जाएगी, तो इस वजह से ये इस तरह आपने 1 चम्मच ले लेनी है अंदाजे से। और इसमें हम हस्बे ज़रूरत, हस्बे ज़ायका नमक लेंगे और 1 चम्मच भर के मिर्चें लेंगे, क्योंकि हम इसमें और कोई स्पाइस नहीं ऐड कर रहे। 1 चम्मच लाल मिर्चें पिसी हुई, नॉर्मल चम्मच चाहिए हमें, कोई फुल नहीं भरना, ये इस तरह बराबर चाहिए, कम भी कर सकते हैं। मैं इसमें हाफ़ ले लूँगी। मेरा ये वाला चम्मच थोड़ा सा बड़ा है, ये 1 खाने का चम्मच के बराबर है, तो मैं हाफ़ चम्मच लूँगी। आप टीस्पून का हिसाब रखें, टीस्पून नमक और टीस्पून लाल मिर्चें और 1 भर के चम्मच काली मिर्चें। यहाँ पर हमने 8 से 10 स्लाइस ले ली हैं। 8 से 10 मैं इसलिए बता रही हूँ, मेरे पास छोटी वाली ब्रेड थी, ये देखें आप, मेरे पास ये छोटी वाली ब्रेड थी, तो मैंने 8 से 10 लिए हैं, क्योंकि वो उनके किनारे काटो तो फिर वो बहुत ही कम रह जाती है। और इस तरह से हमने कर लेनी है, इसकी ये साइडें निकाल लेनी है। और इसमें कोई सा भी दूध आप मिल्क इस तरह से डालेंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, अंदाजे से 1-2 चम्मच, 1-2 उसके हिसाब से ये आप डालेंगे। सिंपल तरीका है, बस अब हमने ये चॉपर में डालना। आपका चॉपर बड़ा है तो एक ही दफ़ा में हो जाएगा, मेरा छोटा है तो ये दरअसल 2 दफ़ा में होगा। साथ ही ये डालनी है, हाफ़ ये डालूँगी पहले मैं, ही फिर ये डालूँगी, ये भी डाल दूँगी, काली मिर्चें भी, गार्लिक पाउडर भी 1 चम्मच भर के डालूँगी, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्चें और नमक भी डाल दूँगी। ये सब कुछ डाल के मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। फिर मैं आपसे मिलती हूँ ब्लेंड करने के बाद। यहाँ पे मेरे ये मैंने इसको कर लिया, चॉपर में चॉप कर लिया। इसमें 1 चम्मच ऑयल डाला है, इसको सेट करेंगे। और ये साइड पे इधर मैंने ये ले लिया ब्रेड क्रम। इसमें 1 चुटकी या 2 चुटकी जर्दे का रंग ऐड कर दिया मैंने। अभी नहीं पता लगेगा, लेकिन जब कोटिंग होगी जब पता लगेगा। बिल्कुल रेडीमेड वाला लुक आ जाएगा, वैसे भी आ जाएगा, लेकिन ये मेरा बिल्कुल वाइट था, रेडीमेड है मेरा ये वाला ब्रेड क्रम। अक्सर मैं ज़्यादातर होममेड ब्रेड क्रम यूज़ करती हूँ, मगर अभी मेरा ख़त्म हुआ था तो मैंने ये ले लिया। अब हम इसको सेट करेंगे इस तरह। ये ऑयल डालने का मकसद ये है कि इसको जैसे रोटी को हम सेट करते हैं, आटे को गूंदते हैं, इस तरह करके इसको हमें सेट कर लेना, बिल्कुल सेट करके रोटी की शेप दे देनी है। हमने इतना मोटा करना है इसको कि बस 1-2 इंच की मोटाई हो साइड से ना, इतनी हो तकरीबन। मैं ये करके फिर आपको बताती हूँ कि इसकी कटिंग वगैरह हम कैसे करेंगे। अच्छा जी, मैंने चिकन को सेट कर लिया है। जो थोड़ा सा आप अपने हाथ से सेट करें इसको। मैंने हाफ़ इसलिए कर ली क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा। इस तरह से हमने कटिंग बोर्ड पे ले लेना और इसको बेल लेना है हमने। बेल के इसकी कटिंग शेप कोई भी आप दे सकते हैं। मैं अभी इसको बेलूँगी सिंपल रूलर के साथ, जो आपका बेलन है रोटी बेलने वाला, उसके साथ। ये हाथ से भी कर सकते हैं। हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे तो ये इस तरह चिपकेगा नहीं। तो मैं अभी ऑयल लेने लगी, फिर ये इस पर चिपकेगा नहीं, स्टिकी सा नहीं होगा। ये हमने 1 अंडा ले लिया, इसको फेंट लिया अच्छे तरीके से। इसमें हम दूध शामिल करेंगे, 1 से 2 चम्मच दूध शामिल करेंगे, कोई सा भी। ये मैंने यहाँ पे बेल लिया। इसकी थिकनेस मैंने इतनी रखी है, देख सकते हैं आप, इतना थिक है ये मैं कटिंग करके भी बताती हूँ आपको। अच्छा, किसी किस्म का कोई मैदा कुछ भी नहीं, सिंपली ब्रेड क्रम है और अंडा है। इसको कोई भी शेप आप लोग दे सकते हैं, कितने बड़े कितने छोटे, ये आपके ऊपर है। कोई इसमें कोई ऐसी वैसी बात नहीं है, कोई शर्त नहीं है
कि इतने बड़े होते हैं तो इतने बड़े होते हैं, छुरी से भी आप काट सकते हैं। ये हम उठा लेंगे। ऑयल लगाने का ये फ़ायदा हुआ कि ये आराम से उठ गया। ये अब हम अंडे में डिप करेंगे। अंडे में कोटिंग करके कोई भी शेप आप लोग दे सकते हैं। शेपर से काट लें, मुझे शेप के होते हैं, शेपर से भी काट सकते हैं आप लोग। किसी भी चीज़ से आप लोग काट सकते हैं, कुछ भी इसमें किसी चीज़ की कोई शर्त नहीं है। आप बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने आपके नगेट्स। ज़रूर मुझसे शेयर कीजिएगा किस किस ने ये रेसिपी तैयार की है, किस किस ने ये रेसिपी को पसंद किया है, किस किस ने। ज़रूर मुझे बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अब देखें, जो मैंने जर्दे का कलर ऐड किया था, ये इस पर कलर आ रहा है। मैं ये डिप हो रहा है ना अंडे में, ये आप मेरे हाथ में भी देख सकते हैं। ये हल्का सा जर्दे का कलर मैंने ऐड किया था इसीलिए। इसके बाद आप ये इसको आराम से ये आप 2 से 3 हफ्ते के लिए सेव करके फ्रीज़र में रख सकते हैं। फ्रीज़ करके आराम से एयर टाइट जार में आप रख लें। जब आपको चाहिए आप 2 मिनट पहले निकाल के बाहर रखें और फिर इसको शैलो फ्राई कर लें, डीप फ्राई कर लें, जैसे मर्ज़ी आपकी। शैलो फ्राई कर लें, डीप फ्राई भी हो जाएंगे, शैलो फ्राई भी हो जाएंगे, जैसे आपकी मर्ज़ी। ज़रूर मुझे बताइएगा अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास ब्रेड क्रम्ब तो ख़त्म हो गया था, तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास ब्रेड क्रम्ब ख़त्म हो जाए या नहीं हो। ये देखें, मैंने मैदे में कोट करें, अंडे में डिप करके मैदे में कोट करें, और ये ब्रेड क्रम्ब ख़त्म हो गया था तो ये इस तरह के हो गए बेचारे। तो ये ब्रेड, वो क्या कहते हैं इसको, मैदे के हैं ये मैदे में मैंने डिप करके रखे हैं। ये बिल्कुल देखें सॉफ्ट से हैं। ज़रूरी नहीं है आपके पास ब्रेड क्रम्ब नहीं है तो आप नगेट्स नहीं बना सकते, ऐसी कोई भी बात नहीं। क्रिस्पीनेस के लिए हम लगाते हैं ब्रेड क्रम्ब। क्रिस्पीनेस जो है हमारी अंडे से तो आती है और साथ में मैदे से भी। यूँ करके हम पहले अंडे में डिप करेंगे और फिर मैदे में कर लेंगे सिंपली। तो कोई वो नहीं है इशू कि आपके पास नहीं है ब्रेड क्रम्ब तो आप क्या बना ही नहीं सकते, ऐसी कोई भी बात नहीं है। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। और ये मैं छोटे छोटे जो इसमें मैं टिप्स दे रही हूँ आपको, एक ये मैदे वाली और ये कंटेनर में सेव करने वाली, ये मैं क्लिप ऐड कर दूँगी अपनी वीडियो में। और ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। बार बार अल्लाह हाफिज़ बोल बोल के आप लोग भी कहेंगे कि दरअसल मैं छोटे छोटे क्लिप बना रही हूँ, तो मैंने कहा कि बता देती हूँ, ये भी बताती जाती हूँ आपको। कुछ लोग होंगे जो कहेंगे जी हमारे पास ब्रेड क्रम्ब तो था ही नहीं तो हम कैसे बनाते। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। अच्छा जी, ये मेरे नगेट्स तैयार हो गए हैं। इस तरह का कंटेनर हमने लेना है। इनको सेव करने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। इस पे इस तरह की कोई भी शीट आप ले सकते हैं। ये शीट रखनी है। 7 से 8 नीचे आ गए, 7 से 8 इसके ऊपर आ जाएंगे। जिस तरह की भी आप शेप देना चाहते हैं दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एक दफ़ा ये फ्रीज़ हो जाए तो फिर ये शीट आप निकाल दीजिएगा। ज़रूरी नहीं है कि आप ये शीट रखी रहने दें। एक दफ़ा ये फ्रीज़ हो जाएंगे तो फिर उसके बाद शीट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं इस पर एक और शीट रख दूँगी और ये सारे नगेट्स इस पर आ जाएंगे अलग अलग ऐसे अलग। ठीक है, इसका मैं कवर लगा दूँगी। ये वाला कवर है इसका, ये कवर इस तरह। ये आप इसको देखें आराम से इजी टू फ्रीज़र में रख सकते हैं। आप इसको 2 से 3 हफ्ते या उससे भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपको ख़राब करे इस चीज़ को। यह हमारे नगेट्स की फ़ाइनल लुक है। और मैदे वाले ये वाले हैं और वो ब्रेड क्रम्ब वाले ये वाले हैं। दोनों के फ्लेवर में कोई फ़र्क नहीं है, सब दोनों अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं और बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर है इनका। और गार्लिक पाउडर से बहुत मज़े का टेस्ट आ गया है। ज़रूर बनाइएगा, एंजॉय कीजिएगा और मुझे भी बताइएगा, फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे कि आप लोगों ने बनाया और कैसा बना।